थैली निकाल ली मेढक की। अंदर से लॉक खोल, बल्कि चाबी से खोल दे। चलिए और जहाँ चक्की लगी है वहाँ खड़े। कीड़े नहीं होते, कीड़े होते जो वाटर ये पकड़ के चिंटियों में डाल के फिर देखो नहीं मछलियाँ कितनी आती है। इसमें तो नहीं आती है, मेढक तो ऐसे भी बहुत ज़्यादा ही होते हैं इसमें। पानी में होता है, वो भागता है, ये पकड़ लेती है। कितना वो कुर्सी उतारो। तुम आगे देखो डोरों को। फंसा रहने दे, छोड़ दी। भैया अंदर मगरमच्छ है, ख्याल करना। अंदर मगरमच्छ भी है। नहीं तोड़ो नहीं निकालेंगे भाई, नहीं तोड़ो, अंदर लगा हुआ है। हाँ मुझे पता लगा हुआ है भाई, निकालेंगे उसको। देखो मैं आता हूँ। नहीं अभी छोड़ दें। अभी जब यहाँ से हटेंगे जब निकालें। हाँ जी वीडियो बना। खोल जल्दी।
उठा के दिखाएं तो। निकाल दे, पानी छोटा है। छोड़ गया। ओ, निकल गया। ज्यादा लगा था। उन्हें के लगा, इन्हें के लगा को ना। अरे भाई भाई। आपने काय होता, आपने के लगा। मेरा खाना है लगा। मैं नवाज में गए, हिकड़ो और कौन गया? सही है यार। हिकड़ो और भी। मेरे नवाज एक्टिव नहीं है और जा रहा है। तो जी ये हमारे 8 बजे से लेके 2 बजे तक का शिकार। और अभी थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, फिर दोबारा शिकार पे जाएंगे। फिर इंशाल्लाह उम्मीद है कि और अच्छा शिकार होगा। सालाम भाई, दोनों गापों का क्या पैसा मांग रहा है? क्या नहीं, फिर भी कितने की होनी चाहिए अंदाजा? आपस की बात। ओए, आगे लिया गाड़ी। हेलो। वे रख बैग। अबे आज तो किस्मत को ली हुई शुभी भाई हाँ की। बाबे। 2 किलो का कबरा। हाँ। करीब ना यार जरा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी यहाँ एक नई जगह पे आके बैठे हैं, डोरे लगा रहे हैं। देखते हैं इंशाल्लाह क्या बनता है। मजबूत डोरों पे लगाइए। आपको लग रहा है, उसको नहीं लग रहा। ऐसे चलते हैं यार। हाँ बस हो गया।
ये लगा अभी 7 बजे के टाइम।